ओके जस्ट सी व्हाट द पैसेज इज. दिस इज बोविड्स, ठीक है, एंड वी ऑल डोंट नो व्हाट बोविड्स आर. जस्ट रीड द फर्स्ट लाइन, यू विल कम टू नो. अ फैमिली ऑफ मैमल्स कॉल्ड बोविड्स. ओके सो यू केम टू नो व्हाट द बोविड्स मीन्स, देन यू गो टू द क्वेश्चन स्ट्रेट अवे. ओके another method in which I would like to teach you reading is to quickly go through the passages first and make a note of what all the paragraphs mean to you. Okay, so we'll be doing this method now, quickly going through all the passages and trying to see what each passage holds, quick reading of the passages. Okay, so who will read? Navreen, you there? Ma'am, hum karte. ओके शाहिद, यू लाइक टू रीड? ओके तो एक पैरा पढ़ो, फर्स्ट पैरा पढ़ो. नवरीन आप पढ़ो फर्स्ट पैरा. ओके मैम. द फैमिली ऑफ मैमल्स कॉल्ड बोविड्स बिलोंग टू द व्हाटएवर, डोंट हां हां क्लास व्हिच आल्सो इंक्लूड्स जिराफ्स. बोविड्स आर हाईली डाइवर्स ग्रुप कंसिस्टिंग ऑफ 137 स्पीशीज, some of which are man's most important domestic animals. Okay, तो इसमें पता चल गया बोविड्स क्या है और उनकी स्पीशीज कितनी है. ठीक है, बस फटाफट अगला शाहिद. Next. Bovids are well represented in most parts of Eurasia and Southeast Asian islands, but they are by far the most numerous and diverse in the latter. Some species of bovids are solitary, but others live in large groups with complex social structures. Although bovids have adapted to a wide range of habitats from Arctic tundra to deep tropical forests, the majority of species favor upon grassland, scrub or desert. This diversity of habitat is also matched by great diversity in size and form. At one extreme is the royal antelope of West Africa, which stands at mere 25 centimeter at the shoulder. At the other, the massively built bisons of North America and Europe growing to a shoulder height to 2.2 meters. तो इस पैरे में इनका क्या बताया? इनकी एक तो टाइप्स बताई हैं, कैसे रहते हैं, सॉलिटरी रहते हैं, कुछ कम्प्लेक्स रहते हैं, और कहाँ कहाँ ये होते हैं, इनकी हैबिटेट बताई है. आपको थोड़ा सा आइडिया लग गया? गो टू सी. ओके हाँ, सी पढ़ो. Despite differences in size and appearance, bovids are united by the possession of certain common features. All species are ruminants, which means that they retain undigested food in their stomachs and regurgitate as necessary. Bovids are almost exclusively herbivores. तो इनका ये क्या खाते हैं उसका आ गया, और ये रीगर्जी. आपने कभी देखा जो जो गाय भैंस है वो बार बार निकाल के अपना खाना चबाती रहते हैं मुंह में? ये बोविड्स वैसे ही. yes, है. चलो अगला पैरा नवरीन. हाँ. टिपिकली देयर टीथ आर हाईली मॉडिफाइड फॉर ब्राउजिंग एंड ग्रेजिंग. ग्रास और फोलिएज इज क्रॉप्ड विद द अपर लिप एंड लोअर इंसाइसर्स. The upper incisors are usually absent and then ground down by the cheek teeth. As well as having cloven or split hooves, the males of all bovid species and the females of most carry horns. Bovid horns have bony cores covered in a sheath of horny material that is consistently renewed from within. They are unbranched and never shed. They vary in shape and size. The relatively simple horns of a large Indian buffalo may measure around 4 meters from tip to tip along the outer curve, while the various gazelles have horns with a variety to elegant curves. Variety of. चलो इसमें आपको पता चल गया इसके बारे में बात हुई है, horns के बारे में बात हुई है. ठीक है? Yes, ma'am. चलो, next para. शाहिद. Five groups or subfamilies may be distinguished: Bovinae, Antilope, Caprinae, Caprolophinae, and Antilope Pridae. The subfamily Bovinae comprise most of the larger bovids, including the African bongo and Nilgai, inland bison and cattle. Unlike most other bovids, they are all non-territorial. The ancestor of various species of domestic cattle, Bantam, Gaur, Yak, and water buffalo are generally rare and endangered in the wild.
while the arrows, the ancestor of the domestic cattle of Europe, is extinct. ठीक है, अब आप में इसको आपको पता चल गया कि उनकी सब फैमिलीज कौन सी हैं, कौन से एक्सटिंक्ट हो गए हैं, कौन से रेयर हैं, ये पता चल गया थोड़ा सा इनके बारे में. ठीक है, थोड़े थोड़े अपने हर पैरे के साइड में नोट्स बना लेने हैं हिंदी पंजाबी में, जो आपको लैंग्वेज अच्छी लगती है. नवरीन, द टर्म एंटीलो इज नॉट अ वेरी प्राइसी जूलॉजिकल नेम. इट इज यूज्ड टू लूजली डिस्क्राइब अ नंबर ऑफ बोविड्स दैट हैव फॉलोड डिफरेंट लाइंस ऑफ डेवलपमेंट. Antelopes are typically long-legged, fast-running species, often with long horns. They may be laid along the back when the animal is in full flight. There are two main subgroups of antelope: hippotrichinae, which include the oryx and the edex, and antelopinae, which generally contains lighter and more graceful animals such as grazil. Gazelle and the springbok. Antelopes are mainly grassland species, but many have adapted to flooded grasslands. Pooks, waterbucks, and leechbugs are all good at swimming, usually feeding in deep water, while the sitanduka has long splayed hooves that enable it to walk freely on swampy ground. तो इनके ना एंटीलोप्स के बारे में है इस पैरे में, उनकी टाइप्स के बारे में है, उनके उनकी बाकी चीजें हैं उनके बारे में लिखा हुआ है, तो थोड़ा सा आइडिया लग गया आपको पैरे से. ठीक है, नाउ दिस इज नेक्स्ट पैरा जी, ये पढ़ो शाहिद. द सब फैमिली कैप्रिन इंक्लूड्स द शीप एंड द गोट टुगेदर विद वेरियस रिलेटिव्स सच एज गोरल एंड थार. मोस्ट आर वूली एंड हैव लॉन्ग हेयर. सेवरल स्पीशीज सच एज वाइल्ड गोट्स, कैमोइज एंड इबेक्स आर एजाइल cliff and mountain dwellers. Tolerance and extreme condition is most marked in this group. Barbary and Bighorn sheep have adapted to arid deserts, while Rocky Mountain sheep survive high up in mountains and musk oxen in Arctic tundra. हाँ, तो ये सब फैमिली कैप्रिने के बारे में है, शीप एंड गोट के बारे में. इससे पहला पैरा एंटीलोप के बारे में था. ठीक है, थोड़ा आइडिया लग गया आपको. अब अगला एच पैरा नवरीन. The duiker of Africa belongs to the Cephalophians subfamily. It is generally small and solitary, often living in thick forest. Although mainly feeding on grass and leaves, some duikers, unlike most other bovids, are believed to eat insects and feed on dead animal carcasses and even to kill small animals. तो कैरकेस का मीनिंग बता दूं, क्योंकि किसी और रीडिंग में भी है, ये बॉडी ऑफ डेड एनिमल को कैरकेस कहते हैं. ठीक है, चलो अब ये इसमें आपको पता चल गया ड्यूकर की अफ्रीका उसके बारे में है, इसकी वो सब फैमिली है. ठीक है, नेक्स्ट पढ़ो. हाय, द प्रोगॉन. द प्रोगॉन इज द सोल सर्वाइवर ऑफ अ न्यू वर्ल्ड सब फैमिली ऑफ हर्बीवोर्स रेमिनेंट्स द एंटीलोकैप्रिडे इन नॉर्थ अमेरिका. इट इज सिमिलर इन अपीयरेंस एंड हैबिट्स टू द ओल्ड वर्ल्ड एंटीलोप, although greatly reduced in numbers since the arrival of Europeans and a subsequent enclosure of grasslands, the progon is still found in the considerable number throughout North America from Washington State to Mexico. When alarmed by approach of wolves or other predators, hairs on progon's rump stand erect, so showing and emphasizing the white patch there. At the signal, the whole herd gallops off at speed of over 60 km per hour. अब ये न्यू वर्ल्ड की सब फैमिली हर्बीवोरस रुमिनेंट्स की, उसके बारे में है, प्रोंगहॉर्न के बारे में. ठीक है, अब आपने क्विकली पढ़ा, मैंने टाइमर लगाया था, पूरे 7 मिनट्स लगे आपको. 7 मिनट्स क्विक रीडिंग आपकी पूरी हो गई पूरे पैसेज की. ठीक है, और आपने ज्यादा सोचने पे ध्यान नहीं दिया, आपको जस्ट मेन आइडिया लिखना है लेफ्ट साइड पे कि इस पैरे में क्या है. नाउ वी कम टू द क्वेश्चंस. ओके, सी द फर्स्ट क्वेश्चन. In which region is the biggest range of bovids to be found? अब आपने थोड़ा सा पढ़ा है, आपको biggest range जो है वो सबसे ज्यादा इनकी जो diverse है कहाँ पे है, कौन से area में है. अब आपको passage पे वापस जाना है. अब ये चार options है, Africa, Eurasia, North America, South East Asia. Question समझ लो, range of bovids means जितनी types of bovids है इनकी जो biggest range है वो कहाँ पे किस region में है. Let's go. हाँ जी, आपको पता चल रहा है बिगेस्ट रेंज कहाँ पे है? नॉर्थ अमेरिका. सी बी पैराग्राफ
बी पैराग्राफ में थर्ड लाइन, मोस्ट न्यूमरस एंड डाइवर्स कहाँ पे है? रेंज, डाइवर्सिटी भी आ गई, न्यूमरस भी आ गए, ये कहाँ पे है? एशियन आइलैंड, साउथ ईस्ट में। तो जो बिगेस्ट रेंज है वो कहाँ पे है? साउथ ईस्ट से। ओके, सो व्हाट इज द आंसर? आंसर क्या हो गया? कौन से पैरे में देखा था कि कहाँ कहाँ लिव करते हैं, इनकी प्रेफरेंस मोस्ट बोविड्स की कहाँ है? लेट अस गो बैक एंड सी। ओके, तो इसका आंसर जो है, सेकंड का आंसर क्या है? प्रेफरेंस कहाँ है मोस्ट बोविड्स की, कहाँ रहते हैं मोस्ट बोविड्स? मेजॉरिटी या मोस्ट वर्ड आएगा कहीं उसके आसपास होगा। ओके, बी पैराग्राफ में, ये बी पैराग्राफ, सॉरी, मेजॉरिटी कहाँ पे है? ओपन में रहते हैं। Seventh line. Majority open of the species favor open grassland scrub or desert. Yes, so answer kya hoega? Open grassland scrub or desert. B? D, ma'am. D. Wild, ma'am. Wild, yeah, open. Wild open spaces. D answer hai. So, easy tropical. Tropical forest. Okay. Tropical forest kahan likha hai? Dekho. Unhone bada clear likha hai. Open. Tropical grassland kahan likha hai? ये बस उसके नीचे, वहीं पे नीचे नीचे बस बस डीप ट्रॉपिकल फॉरेस्ट मैम, ऊपर के उसके ऑल तो बोविड्स हैव अडैप्टेड टू अ वाइड रेंज ऑफ हैबिटेट्स फ्रॉम आर्कटिक टू डीप ट्रॉपिक। फिफ्थ लाइन ओके, ट्रॉपिकल फॉरेस्ट ऑल द अडैप्टेड टू अ वाइड रेंज ऑफ ग्रासलैंड कवर्ड इज यहाँ पे आंसर पड़ा है। मेजॉरिटी ऑफ द स्पीशीज क्या प्रेफर करती है? ओपन एरियाज, बी आंसर है। क्लियर हो गया? क्लियर हो गया शायद? यस सर। ओके, नाउ वी गो टू क्वेश्चन नंबर थ्री। क्वेश्चन नंबर थ्री, विच ऑफ द फॉलोइंग क्रीचर्स डू ऑल बोविड्स हैव, फॉलोइंग फीचर्स डू ऑल बोविड्स हैव इन कॉमन? अब उनके फीचर्स की बात हुई है कहीं पे, और इनमें से आपने देखना है ये पहले चारों ऑप्शन। दे स्टोर फूड इन द बॉडी। सी। ओके मैम, सी सी पैराग्राफ मैम। कौन से पैराग्राफ में है ये आंसर? पैराग्राफ सी, पैराग्राफ मैम। हाँ, कॉमन फीचर्स कौन से हैं अनडाइजेस्टेड फूड को? ठीक है, वेरी गुड। तो आपको ये आंसर भी इजीली मिल गया, फटाफट आपने पूरा पढ़ा था, आपको पता था कहाँ जाना है इमीडिएटली फॉर दिस क्वेश्चन। ठीक है, सो दिस इज द बेनिफिट। ओके, नाउ वी गो टू क्वेश्चन नंबर 4, 5, 4 to 8। अब क्वेश्चंस क्या है आपको ना, लुक एट द फॉलोइंग कैरेक्टरिस्टिक्स एंड द लिस्ट ऑफ सब फैमिलीज। अब सब फैमिलीज के लिस्ट हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, आपको मैच करना है। एंटीलोप का मैच करना है, बोविने का मैच करना है, कैप्रिने का मैच करना है, सेफलोफिनी का मैच करना है कि क्या है। ठीक है, अब आपने, आपको पता है कौन से पैरे में आपने एंटीलोप के बारे में पढ़ा है। ओके, यू कैन गो स्ट्रेट वे फोर्थ क्वेश्चन के लिए। अच्छा, पहले इनको सारे को पढ़ लो एक बार, ये क्या है ऑप्शंस, पढ़ो इनको। कैन एंड्योर वेरी हार्श एनवायरनमेंट्स, इंक्लूड द ऑक्स एंड द कॉव, मे सप्लीमेंट इट्स डाइट विद मीट, कैन यूजुअली मूव एट स्पीड, डज नॉट डिफेंड अ पर्टिकुलर एरिया ऑफ लैंड। तो इनकी क्विकली हिंदी भी कर लो, बड़े हार्श एनवायरनमेंट को सह लेते हैं, एंड्योर करना है, सह लेना। इंक्लूड ऑक्स एंड कॉव, इसमें ऑक्स एंड कॉव, ऑक्स और कॉव को भी इंक्लूड कर लेते हैं। पर कई ऐसे हैं जो मीट भी ले लेते हैं, कैन यूजुअली मूव एट स्पीड, बहुत तेजी से भाग सकते हैं, एंड डज नॉट डिफेंड पर्टिकुलर एरिया ऑफ लैंड, अपने एरिया, अपने लैंड को मतलब डिफेंड नहीं करते हैं। मतलब उसको समझा हो सकता है। अब आपको ये चारों ऑप्शंस भी पता है, एंटीलोप, बोविने, कैप्रिने और सेफलोफिने। अब आप सारे के सारे देखते जाओ और बोलो, देखो कहाँ पे आंसर आएगा। अभी ए में है कोई आंसर? किसी के बारे में नहीं है ना अभी? बी में भी नहीं है, सी में, सी में है, इसमें भी नहीं है अभी, किसी के बारे में बात नहीं हुई हुई। ठीक है, डी में, देखो डी में है कुछ,
ma'am, as well as having and the females of most carry horns. And कहाँ पे D में? Yes, ma'am, D में है. Last third line. The males of the bovid species and the females of most carry horns. Okay, males of all bovids and the females of most carry horns. इसका कोई option था वहाँ पे? Option नहीं था इसका, शायद. No, ma'am. कौन से पैरे से मिला आपको? इन जी पैराग्राफ मैम. जी ओके, जी में देखो कैप्री ने. ओके, सी पैराग्राफ की ऑप्शन क्या है? सी ऑप्शन क्या है बोलना? वूली एंड ए सप्लीमेंटेड सी पैराग्राफ. सी इज कैप्रिने. कैप्रिने कैन एंड्योर वेरी हार्श एनवायरनमेंट. कहां पे लिखा है हार्श एनवायरनमेंट मैम? एक्सट्रीम कंडीशन इज मोस्ट टॉलरेंस टू एक्सट्रीम कंडीशंस. एंड्योर एंड टॉलरेंस टू एक्सट्रीम क्लाइमेट, ये है यहां पे आंसर. आल्सो मैम, the subfamily Caprini includes the sheep and the goat. हाँ, sheep and the goat. तो ये कौन सा answer? वहाँ पे cow है ना, cow था. Sheep, goat और sheep नहीं था, cow and goat था. Ox and cow है वहाँ पे. Ox and cow. Sorry, ox and cow था. आपको ये answer मिल गया. Fourth का answer C है. Very good. Fifth का answer देखो अब. Fifth question है includes the ox and the cow. Ox and cow देखो कौन से answer में है? Mem B B. ऑक्स एंड काओ बी में. हाँ, बी में. कौन से पैरे में आंसर है? इसमें बफलो की बात हुई हुई है. नीचे था मैम, नीचे मैम कैटल दिखा है ना, बिशन है कैटल इन फोर्थ लाइन मैम. ई पैराग्राफ फोर्थ लाइन. ई पैराग्राफ फोर्थ लाइन है इंक्लूडिंग बाइसन एंड कैटल. तो ऑक्स एंड काओ आ गया ना, कैटल में आ गया ऑक्स एंड काओ. तो यहाँ पे आंसर. सो ये आंसर कौन से क्वेश्चन का? फिफ्थ का आंसर क्या हो गया? बी मैम. बी, वेरी गुड. फिफ्थ का आंसर बी है बेटे. यस मैम, काओ, ये कैटल है ऑक्स एंड काओ. सिक्स्थ क्वेश्चन क्या है? सिक्स्थ क्वेश्चन, मे सप्लीमेंट इट्स डाइट विद मीट. अब देखो मीट को सप्लीमेंट कौन सी चीज का डाइट करता है और कौन से पैराग्राफ का आंसर? डी मैम. डी इन एच पैराग्राफ मैम. एच पैराग्राफ. ओके, एच पैराग्राफ में लिखा है कि वो सप्लीमेंट करते हैं अपने डाइट को विद मीट. यस मैम. एंड फीड ऑन डेड एनिमल कैरकसेस. यस मैम, कैरकसेस. एंड इवन टू किल स्मॉल एनिमल. तो ये हो गया. ये कौन सा, क्या आंसर आया फिर इसका? डी मैम. डी, चलो. सप्लीमेंट इफ मीट. सिक्स का डी हो गया. सेवेंथ क्वेश्चन है, कैन यूजली मूव एट स्पीड. हमने ये भी पढ़ा था कि बहुत कौन सा है? What is that? Antelope. Antelope. Okay. Antelope. कहाँ पे है आंसर? कौन से पैरे में? F. Fourth line. Okay. F. Fast running species. Okay. तो ये आंसर क्या है? A, seventh का. ठीक है. और eighth question है, does not defend a particular area of land. कोई particular area को defend नहीं करता eighth. तो इसका आंसर क्या है? D. है? Does not defend a particular area of land. Eighth का. और eighth का आंसर है कहाँ पे? आप मेरे को बताओ कौन से पैरे पे जाओ? जी पर. जी पैराग्राफ. ओके, हाँ बताओ. एट क्वेश्चन का आंसर यू हैव द पीडीएफ विद यू, यू कैन स्क्रॉल दैट. पैराग्राफ यहाँ पे देखो, ये क्या है? नॉन टेरिटोरियल का क्या मतलब है? व्हाट इज द मीनिंग ऑफ नॉन टेरिटोरियल? कि
मैम उनका नॉट रिस्ट्रिक्टेड टू अ पर्टिकुलर प्लेस आर वाइड स्प्रेड. तो फिर ये यहाँ पे आंसर तो क्या है नॉन टेरिटोरियल. बोविने. इट्स बोविने. हाँ तो बोविने कौन सा है ऑप्शन फिर बी. बी तो नॉन टेरिटोरियल है एंड बोविने इज द ऑप्शन सो बी इज आंसर. अब समझ आ गया सबको क्यों ये बी आंसर है. नॉन टेरिटोरियल में था इसका मीनिंग. ठीक है. यस मैम. गो टू क्वेश्चन नंबर 9. व्हाट इज क्वेश्चन नंबर 9 10 11 12 13. अच्छा ये पांच क्वेश्चंस है. ओके देखो पहले क्वेश्चंस देख लो अच्छे से. ये देखो आंसर द क्वेश्चंस बिलो. चूज नो मोर देन 3 वर्ड्स फ्रॉम द पैसेज फॉर शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स है. ठीक है राइट. व्हाट इज द स्मॉलेस्ट स्पीशीज ऑफ बोविड कॉल्ड. आप बताओ कौन से कैरे पे जाऊं. स्मॉलेस्ट सेकंड लाइन. ओके इट इज जनरली स्मॉल. स्मॉलेस्ट स्मॉलेस्ट पे आंसर है. फोकस ऑन दैट. स्मॉलेस्ट स्पीशीज क्या है मैम. एच चाहिए आंसर इसका. एच में है. यस मैम. हाँ बताओ. And second line में small and solitary. Small है. Smallest का है. What is the smallest species of bovid called? Smallest species of bovid called? कौन से पैरे में आप आंसर बता रहे हो? H में? Yes, H में. हाँ, बताओ क्या है उसका नाम? क्या बोलते हैं उसको? मैम इट इज इन द बी पैराग्राफ. बी पैराग्राफ में आंसर कहां पे है. बी में जाते हैं. चलो इट्स रॉयल एंटीलोप. हां कहां पे है. वेयर इज द आंसर एग्जैक्टली. व्हिच लाइन. इट्स मियार मैम स्टार्ट लास्ट. रॉयल एंटीलोप ऑफ वेस्ट अफ्रीका व्हिच स्टैंड्स ए मियार 25 cm एट द शोल्डर. 25 cm at the shoulder. This is the smallest. Diversity of habitat is also matched by great diversity in size and form. Size ki baat yahan hui hai. At one extreme. Extreme means ek extreme. Aur dusri taraf inhone massive ki baat kari hai. To jo pehla extreme hai, wo smallest hai. Aapko samajh aa gaya? Ye sirf mere just 25 cm hai. Theek hai? Uske shoulder kahan hai? Sirf 25 cm. 25 cm pata hai kitna hota hai? Hardly 10 inch. Sabse chota ho gaya. और दूसरी तरफ मैसिवली बिल्ट बाइसन्स जो 2.2 मीटर्स हैं, ठीक है. तो ये है स्मॉलेस्ट. एंड स्मॉलेस्ट क्या है. द रॉयल एंटीलोप. स्मॉलेस्ट क्या है. द रॉयल एंटीलोप. ये बी पैराग्राफ में था आंसर. ठीक है. अब टेंथ क्वेश्चन है विच स्पीशीज ऑफ बोविने हैज नाउ डाइड आउट. अभी आपने हमने ये भी पढ़ा था कि ये एक्सटिंक्ट हो चुकी है. विच स्पीशीज है ना. ई में मैम. कौन से ई. ई पैराग्राफ लास्ट लाइन. हाँ कौन सी एक्सटिंक्ट हो चुकी है. ये ठीक है. हाँ ये है आंसर. ठीक है. दिस हैज नाउ बिकम एक्सटिंक्ट. तो ये डाइड आउट है. डाइड आउट का मतलब अब आपको पता हो एक्सटिंक्ट है तो आपको आंसर एकदम मिल जाएगा. एक्सटिंक्ट का मतलब पता है ना. जो अलिप्त हो चुका है. डाइड आउट है ही नहीं. ठीक है. ओके अगला क्वेश्चन है विच वॉट फेसिलिटी इज द मूवमेंट ऑफ द सिटा चुंगा over wetland. What facilitates the movement of the sitatunga over wetland? Ab wetland ke upar kya cheez hai iski sitatunga ki jo uski movement ko facilitate karti hai. Main hoof. F paragraph. F paragraph. Long splayed hoofs. Haan, very good. That is the answer. Long splayed hoofs that enable to walk freely on swampy ground. Ab swampy ground kya hota hai. Gila. Theek hai. हाँ तो वेटलैंड स्वैम्पी ग्राउंड. अब ये आपको थोड़ा मीनिंग्स है. ये वाले मीनिंग्स आपको करने हैं.
एंड देन यू विल नो कि ये आंसर आपको इजीली मिल जाएगा अगर आपको मीनिंग आते हैं. नेक्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट सॉर्ट्स ऑफ टेरेन डू बार्बरी शीप लिव इन. बार्बरी शीप कौन से टेरेन में रहते हैं, कौन से एरिया में रहते हैं बार्बरी शीप. अब आपने बार्बरी शीप की बात पढ़ी थी, एरिड में. कौन से एरिड डेजर्ट, एरिड डेजर्ट से कौन से पैरे में है. जी हाँ, ये है बार्बरी. बार्बरी शीप की बात हो गई. अडेप्टेड टू एरिड डेजर्ट, एरिड डेजर्ट आंसर है. ठीक है, अब लास्ट ये 13th क्वेश्चन है. वॉट इज द ओनली लिविंग मेंबर ऑफ द एंटीलोकार्पिडे सब फैमिली. ये एंटीलोकार्पिडे सब फैमिली की बात कहाँ पे हुई हुई है. आई पैराग्राफ में प्रोंगहॉर्न एंड प्रोंगहॉर्न इज थर्ड लाइन. हाँ नहीं, पहली लाइन में देखो सोल सर्वाइवर, सोल सर्वाइवर में आंसर है. सोल सर्वाइवर, यस मैम. मैंने आपको कल सोलली वर्ड करवाया था, सोलली. यस मैम, ओनली ओनली ओनली. यहाँ पे सोल को देखो, एक रीडिंग में अगर आपने एक वर्ड की वोकैबुलरी बिल्ड करी तो आपको सोल का मीनिंग आ जाएगा ना इस रीडिंग में. आप ये वोकैबुलरी बिल्ड करो, एग्जाम में कोई भी रीडिंग आए आपको आंसर्स मिल जाएंगे. ठीक है, स्वाम्पी इज वेटलैंड. ठीक है, तो आपको ऐसे ऐसे जो है सारे मीनिंग्स जो है वो करने आ जाएंगे. अब आप मुझे ना इस रीडिंग में मीनिंग्स बताओ, कौन कौन से मीनिंग्स आपको. ये हो गई पूरी रीडिंग, ठीक है, वी हैव डन द होल रीडिंग. अब आप मुझे इसमें से बताओ वर्ड मीनिंग कौन कौन से करने हैं हमें. ए पैराग्राफ में पहले जाओ, कौन से वर्ड्स आपको मुश्किल लगे. गो टू पैराग्राफ ए. यस बताओ. मैम सॉलिटरी मींस, सॉलिटरी मींस अलोन, ओनली, जो अकेला है, सॉलिटरी. ओके, ये कौन से पैरे में है सॉलिटरी वर्ड. मैं सेकंड मैम, थर्ड लाइन में. हां सॉलिटरी, सॉलिटरी. मैं साथ साथ डिक्शनरी को, सम स्पीशीज ऑफ बोविड आर सॉलिटरी, मतलब अकेले रहने वाला, सॉलिटरी. ओके मैम, एक मिनट डिक्शनरी भी खोल देती हूँ, बिकॉज कर रहे हैं तो अच्छे से करते हैं. Solitary means done alone without other people. She enjoys long solitary walks. वो अकेले चलना पसंद करती है. He led a solitary life. Solitary means alone, अकेला, अकेली जिंदगी लीड करी. ठीक है, he was a solitary child, जो अकेला रहना पसंद करता था. Tigers are solitary animals, अकेले रहना पसंद करते हैं. ठीक है, single भी इसका solitary form. ये है सारे meaning. Okay, solitary का meaning आ गया. आप next word निकालो, आपके पास reading है, आप निकालो, मेरी dictionary खुली हुई है. और कोई वर्ड बताओ नेक्स्ट. ओके देन आई विल ओपन माय ओपन माय मैम सी पैराग्राफ थर्ड लाइन. रूमिनेंट्स का मीनिंग मैंने आपको कराया था. रूमिनेंट होते हैं जो एनिमल्स जो अपनी जुगाली करते हैं, जो पेट में से खाना वापस निकाल के रिगर्जिटेट करके उसको चबाते रहते हैं, जैसे गाय भैंस आपने देखा होगा खाते रहते हैं. अरे मैम आगे इसमें मीनिंग लिखा है, व्हिच मींस दैट दे रिटेन अनडाइजेस्टेड. यस मैम गॉट इट. रिगर्जिटेट का मतलब होता है वापस बाहर निकालना, वापस बाहर. री मींस दोबारा, गर्जिटेट मींस वो दोबारा से च्यू करते हैं. Regurgitate it as necessary. उसको स्टोर कर लेते हैं और फिर उसको regurgitate करके चबाते रहते हैं. ठीक है, बोविड एक्सक्लूसिवली हर्बीवोरस है, मतलब सिर्फ जो पत्ते खाते हैं ना, जो घास फूस खाते हैं जानवर, उनको हर्बीवोरस कहते हैं. जो बीट खाते हैं उनको क्या कहते हैं, कार्निवोरस. और जो दोनों चीजें खाते हैं उनको क्या कहते हैं, ओमनीवोरस. ओमनीवोरस, वेरी गुड. फिर वोरस क्या हो गया, वोरस हो गया सफिक्स, पीछे लगता है सफिक्स. ठीक है, ओके नेक्स्ट बताओ. मैम फॉइल्स, मैम डी, डी पैराग्राफ में सेकंड लाइन मैम. फोलिएज होती है ग्रीनरी, पत्ते टहनिया, इनको जो ग्रीन ग्रीन टहनिया पत्ते, फोलिएज, ग्रास और फोलिएज को क्रॉप कर देते हैं. ठीक है, यस मैम, फोलिएज उसको कहते हैं. और बताओ. फ्लो,
cloven. Cloven, having cloven or split hooves. Okay. जो उनके hooves होते हैं ना, जो पंजे पैर होते हैं वो cloven. Okay. Cloven. Cloven hoof. देखो cloven hoof का ही मतलब आ गया. Foot of an animal such as a cow, sheep or a goat that is divided into two parts. आपने देखा है इनके कभी पैर नीचे से देखे, दो हिस्से होते हैं ना आगे और पीछे का. Yes, ma'am. उसको cloven कहते हैं. Split भी सेम ही है. Cloven का मीनिंग साथ ही दिया हुआ था. Cloven means cloven या split. ठीक है. Yes, ma'am. Cloven और split लिखा हुआ था ना. आगे चलो और बताओ कौन सा वर्ड है. नॉन टेरिटोरियल का आपको समझ आ गया. टेरिटरी होती है एरिया. टेरिटरी तो आपने सुना होगा, ये उसकी टेरिटरी है, ये मेरी टेरिटरी है, ये हमारी टेरिटरी इंडिया की, ये पाकिस्तान की टेरिटरी एरिया. नॉन टेरिटोरियल जिनका कोई खास एरिया नहीं होता. समझ आ गया. ये तो क्वेश्चन में ही समझ आ गया था करते हुए. ठीक है. एक्सटिंक्ट का मीनिंग आपको आना चाहिए. एक्सटिंक्ट जो अलिप्त हो गया बिल्कुल. ठीक है. और देखो और कौन से वर्ड्स हैं. ये बाकी नाम है. नाम तो आपको पता ही है. मैम एफ में लास्ट वर्ड क्या है. स्वैम्पी ग्राउंड. स्वैम्पी जो गीला ग्राउंड है. वेटलैंड अभी हमने क्वेश्चन में करा था ना. मैंने कहा था अगर आपको वेटलैंड पता है तो स्वैम्पी मींस गीला एरिया. स्वाम्प होते जहाँ दलदल सी होती है जो गीला गीला होता है. कार्केसेस का मैंने मीनिंग बताया था. डेड बॉडी. ये किसी एक और एग्जाम रीडिंग में भी ये वर्ड पे आंसर बेस्ड है. कार्केस इज द डेड बॉडी ऑफ एनी एनिमल. उसको कार्केस कहते हैं. ठीक है. ये कौन से पैरा में है. जी में था शायद. एच में. एच कार्कस. ये डेड बॉडी. ये इस वर्ड पे एक और रीडिंग है हमारी वॉल्यूम वन वॉल्यूम टू में. एग्जैक्टली इस वर्ड पे उसका मीनिंग बेस्ड है. और देखो ये वर्ड और इतना अनकॉमन वर्ड है ये दोबारा आ गया रीडिंग में. तभी मैं कहती हूँ अपनी वोकैबुलरी बिल्ड करो. रीडिंग आपको एग्जाम में इजी लगने लग जाएंगी कोई भी रीडिंग आई तो. ठीक है. और बताओ और कौन सा वर्ड है. एजाइल वर्ड मैं यूज करती हूँ. एजाइल होता है जो मतलब स्विफ्टली मूव करे इधर उधर. एजाइल एट दिस एज ऑल्सो किसी ओल्ड पर्सन को डिस्क्राइब करना. ही इज वेरी लाइथ एंड एजाइल. लाइथ एंड एजाइल मैंने ये वर्ड अपने क्यू कार्ड्स में भी बोला हुआ है. एजाइल होता है जिनमें एजिलिटी होती है. जिनमें एजाइल होता है एबल टू मूव क्विकली एंड ईजिली. ठीक है. तो हम किसी ओल्ड पर्सन को डिस्क्राइब करते हैं ना. इवन एट दिस एज ही इज वेरी लाइथ एंड एजाइल. लाइथ वर्ड है. एल आई टी एच यू. ये मैं यूज करती हूँ वर्ड लाइथ. एजाइल का स्पेलिंग ए जी आई एल ई. हाँ ए जी आई एल ई है. ठीक है. मैम मीनिंग जो स्विफ्टली या जल्दी से मूव कर ले. ठीक है. मैम एक वर्ड आया था निम्बल. मैम इसका मींस क्या होता है. मैम डिक्शनरी में था वो वर्ड. हाँ निम्बल. निम्बल वर्ड है वो. उसका भी सिमिलर मीनिंग है. मैं आपको बताती हूँ. मैम होल हर्ड. हर्ड गैलोप्स मींस हर्ड गैलोप्स ऑफ एट द स्पीड ऑफ ओवर 60 किलोमीटर. निम्बल होता है एबल टू मूव क्विकली. ये एजाइल का सिनोनिम है बेटे. यस मैम. निम्बल. आपने होल हर्ड गैलोप्स. होल हर्ड. हर्ड क्या होता है. झुंड होता है. इन जानवरों के झुंड को हर्ड कहते हैं. तो सारा हर्ड एकदम गैलप. गैलप होता है जैसे घोड़ा गैलप करता है ना. भागता है उसको गैलपिंग कहते हैं. ठीक है. और तो आपको ये सारे वर्ड्स आज करा दिए. एंड आई एम श्योर यू एंजॉयड दिस बिकॉज आई हैव एंजॉयड दिस. आई थिंक ऑल ऑफ यू मस्ट हैव आल्सो एंजॉयड द रीडिंग. और कुछ सीखने को मिलता है. यस मैम. तो टुमारो मैं बहुत मेहनत से ये रीडिंग्स बना रही हूँ. यू वोंट बिलीव इट. मेरे को 2-3 घंटे लग जाते हैं इसको बनाने में. और मुझे है कि ये मुझे न्यू एग्जाम रीडिंग्स मिली हैं. बच्चों को कराऊं. और ये ऐसी रीडिंग थर्ड पैसेज फाइनल पैसेज जीटी वालों को भी आता है. ठीक है. तो आपको ये इजी लगने लग जाएंगी. यही पैसेज जीटी वालों को मुश्किल लगता है. ये पैसेज अगर उनका अच्छा जाने लग जाए पहले वाले के तो आंसर सब ढूंढ लेते हैं. ठीक है. एम आई राइट. जीटी स्टूडेंट्स यहाँ पे हैं कुछ. यस मैम. हाँ तो इनका बहुत फायदा होने वाला आपको जसप्रीत ये वाले पैसेजेस का. आपको ये पैसेज का सबसे ज्यादा मुश्किल होती है. ये पैसेज अगर अच्छा हो गया बाकी भी अच्छे हो जाते हैं. ठीक है. आप एग्जाम में अगर देखो आज हमने पूरा पैसेज पढ़ दिया था. 7 मिनट्स लगे थे और फिर उसके बाद हमने क्वेश्चन 13 मिनट से ज्यादा नहीं लगेंगे. 20 से ज्यादा नहीं लगेगा इस पैसेज को टाइम एग्जाम में भी. ठीक है.
Yes, ma'am. Okay then. Bye, everyone. See you tomorrow. Bye, ma'am. Bye, ma'am. Thank you. Thank you, ma'am. Bye. Thank you, ma'am. Ma'am, thank you.